नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हैं Vivo 2 लेके। Vivo 2 बाईपैप है, स्मार्ट बाईपैप है, लाइट वेट है, वेंटिलेटर भी कह सकते हो आप, मिनी वेंटिलेटर। Vivo 2 इसका मॉडल नंबर है। Vivo 3 आता है, Vivo 40 आता है, Vivo 3 आता है। ये इसका यूजर मैनुअल है। इसके साथ सब क्या आता है आप चेक करो। एक बॉक्स, एक अच्छा सा कैरी बैग आएगा, मैनुअल आएगा, एक ट्यूब्स आएगी इसकी, दो पावर कोड आती हैं, एक चाइनीज आती है, एक इंडियन आती है, पावर प्लग आता है, ऑक्सीजन पोर्ट आता है। आप इसके थ्रू ऑक्सीजन पोर्ट लगा के ऑक्सीजन दे सकते हो, मिनिमम ऑक्सीजन दे सकते हो इसमें। ये यहां से पिक करने के लिए है। अभी हम ऑक्सीजन लगाते हैं, जस्ट ऊपर से प्रेस करना है और लगाना है बटन को, इसको ऑन करना है, ऑक्सीजन लग गई। यहाँ से आप ऑक्सीजन दे सकते हो मिनिमम। ये ह्यूमिडिफायर के लिए आता है, डीअटैचेबल है। अगर आपके पास ह्यूमिडिफायर है तो आप इसमें ह्यूमिडिफायर लगा सकते हो, अगर नहीं है तो आप इसको लगा के ह्यूमिडिफायर ऑप्शन बंद कर सकते हो। कट की आवाज आएगी, साउंड आएगी। यहाँ पे इसके पोर्ट है, मेमोरी कार्ड है, मेमोरी कार्ड है इसमें। यहां से बंद कर सकते हो आप इसको, कवर है इसका। जैसे ये इसका फिल्टर है, आराम से निकाल सकते हो इसको। इसका फिल्टर इधर होता है, आप देख सकते हैं फिल्टर। इसको लगा सकते हैं, चुंबक होता है इसमें, मैग्नेटिक होता है। यहाँ पे चुंबक से आप फिल्टर लगा सकते हो। यहाँ पे ट्यूब अटैच होती है, पेशेंट सर्किट यहाँ पे अटैच होता है, ऑक्सीजन यहाँ अटैच होती है। सो इसको अब हम पावर कोड में लगाएंगे। ये इसका पावर कोड है, एडेप्टर है। पावर कोड में लगाते ही लाइट्स ऑन हो जाएगी। ये इसका डिस्प्ले है, मेमोरी कार्ड इसमें रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। सो इसमें क्या क्या ऑप्शन आता है अभी, मॉनिटर, सेटअप, अलार्म्स एंड अदर। तो आपको जहां पे भी जाना है वहां पे जा सकते हो। मॉनिटर में आप देख सकते हो इसमें पैरामीटर्स, अगर पेशेंट को लगा हुआ है तो क्या क्या पैरामीटर्स आते हैं आप इसमें देख सकते हो, चेक कर सकते हो। इसमें जो मोस्टली डॉक्टर के लिए रिक्वायरमेंट होता है, वीटी होता है, टाइटर वॉल्यूम, लीकेज अगर कुछ है तो लीकेज आएगा, ई पैप, आई रेशो आएगा, टोटल रेट आएगी, सब कुछ आएगा। सेटअप हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी से ही हमको पेशेंट की वैल्यू वगैरह सेट करना है कि हमको क्या सेटअप रखना है, कौन सा मोड रखना है। तो अब हम सेटअप में सबसे पहले स्टार्ट करेंगे मोड्स। कौन कौन से मोड्स होते हैं। सो मोड्स देखने के लिए आपको क्या करना है, जस्ट इसको प्रेस करना है, एरो बटन नीचे आ जाएगा। लेफ्ट राइट की से आप आगे पीछे कर सकते हो। देखिए ऊपर देखो वो बने हुए हैं एरो, बुक चैप्टर टाइप में बने हुए हैं। कितने चैप्टर हैं इसमें, तो टोटली 6 मोड होते हैं इसमें। अब हम बताते हैं। सीपैप होता है एक, पीसीवी प्लस ए असिस्ट कंट्रोल होता है 2, पीएसवी होता है, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन होता है 3, एस मोड होता है 4, एसटी मोड होता है 5, टी मोड होता है 6 सीपैप। तो इसमें एक वेंटिलेटर मोड भी होते हैं। ये 2 वेंटिलेटर मोड है, प्रेशर सपोर्ट पीसीवी प्लस असिस्ट कंट्रोल। सो ये दोनों वेंटिलेटर मोड है। एस मोड में, एसटी मोड में आप टाइटर वॉल्यूम दे सकते हो, इसमें टारगेटेड वॉल्यूम दे सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, एसटी मोड पे जाना है, इस एरो से नीचे आना है। आपको जितनी भी टाइटर वॉल्यूम देनी है आप इसमें सेट कर सकते हो, पेशेंट के वेट के अकॉर्डिंगली, पेशेंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली। तो आप इसमें सेट कर सकते हो। अगर टाइटर वॉल्यूम नहीं देनी है आपको, एवेप्स नहीं देना, तो ऑफ कर सकते हो। ईपैप, आईपैप सेट कर सकते हो, ब्रीथ रेट सेट कर सकते हो, इंस्पिरेशन टाइम सेट कर सकते हो। और कुछ जाना है तो आप नेक्स्ट भी जा सकते हो। जो भी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से सेट कर सकते हो। इससे बैक जा सकते हो, वहां पे आगे बैक में जाके अगर हमको दोबारा से मोड पे जाना है, एरो से ऊपर नीचे आएंगे, साइड वाले बटन से चेक करेंगे कौन कौन सा मोड है। सीपैप, पीसीवी, मोस्ट इंपोर्टेंट, इसमें बैटरी बैकअप नहीं होता, बट ये इन्वर्टर पे चल जाता है। तो एसटी मोड है, एसटी मोड पे आपको क्या सेटअप करना है वो लगा सकते हो, एसटी मोड पे चेक कर सकते हो। कुछ और आपको ऊपर नीचे सेट करना है तो ऊपर नीचे भी सेट कर सकते हो, ठीक है। आईएसटी मोड पे अगर आपको स्टार्ट करना है तो आप इस बटन को दबाएंगे तो ये आएगा वेंटिलेटर कंट्रोल, प्रेस ऑफ, टर्न ऑफ। अगर आपको ऑफ करना है तो ऑफ करना है,
और स्टार्ट टू स्टार्ट। स्टार्ट करने के लिए प्रेस कर दोगे, जस्ट चेक करेगा, स्टार्ट हो गया। ट्यूब लगाएंगे, मास्क लगाएंगे, होल्ड करना है आपको, स्टॉप करना है, जस्ट इसको प्रेस करके रखना है। अगर इसको प्रेस को डिसकंटिन्यू होगा, स्टॉप को कंटिन्यू करना है तो इस अलार्म के बटन को दबाना है तो डिसकंटिन्यू हो जाएगा। प्रेस करना है, इसको दबाना है, वो हो जाएगा डिसकंटिन्यू। ठीक है, सो बहुत सिंपल है, इजी टू यूज है। एसटी मोड पे स्टार्ट हो गया, नेक्स्ट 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 करके कंफर्म करना है और फिर स्टार्ट करना है, मोड चेंज हो जाएगा। बट आपने इसको मोड चेंज कर दिया और कंफर्म नहीं किया जब तक नहीं होगा चेंज। ध्यान रखिए, जैसे पहले सीपैप पे चल रहा था, अब एसटी मोड हमने चेंज कर दिया नेक्स्ट नेक्स्ट करके। तो आपको जब भी सेटअप करना है ध्यान रखें, इससे चलते हुए में भी कर सकते हो आप। टी मोड कर दिया आपने, नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट कर दिया, कंफर्म कर दिया, अभी टी मोड पे चालू हो गया ये। ठीक है, ट्रीटमेंट अगर आपको बंद करना है, होल्ड करना है, प्रेस करना है, अलार्म दबाना है, होल्ड हो गया। अगर पेशेंट को ऑक्सीजन देना है यहां से दे सकते हो, पर ध्यान रहे जब भी आप पेशेंट को ऑक्सीजन दे रहे हो पोर्ट के थ्रू तो ऑक्सीजन ड्राई देना है, इसको डिस्कार्ड नहीं करना, आराम से फिर नहीं मिलता है, इजीली नहीं मिलता है। कई बार लोग, नर्सेज और स्टाफ क्या करते हैं, ट्यूब नहीं निकलती, इसको डिस्कार्ड करके डस्टबिन में डाल देते हैं, तो इसका पार्ट है, वापस से नहीं मिलेगा, इसको डिस्कार्ड नहीं करना, मोर इम्पोर्टेंट चीज़ है ये, ध्यान रखना है आपको। और आपको लगाना है, हटाना है, यहाँ से प्रेस करके हटाना है। जब भी इसमें देना है ड्राई ऑक्सीजन देना है, और पानी नहीं डालना है, ह्यूमिडिफायर में ऑक्सीजन आप इसके थ्रू दे रहे हैं तो। अदरवाइज मास्क से दे सकते हैं, अगर आपको पानी डालना है, कुछ लग रहा है तो मास्क से ऑक्सीजन दे सकते हैं। ठीक है, और कुछ पूछना चाहते हो तो आप कमेंट्स पे लिखिए, हम आपको रिवर्ट करेंगे। इमीडिएट नहीं कर पाएंगे तो थोड़े टाइम में रिवर्ट कर देंगे आपको। आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें निकाल के लाते हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। थैंक यू सो मच।